नमस्कार में तो बहुत स्वागत है आपका आप देख रहे हैं क्यान की बात केश्य ममगई के साथ में मैं हूँ आपके साथ केश्य जैसे कि आप यहां पे देख पा रहे हैं यह लाफिंग गुद्दा है और इनको जो है चाइनीज फंक्श्वी में इनको सुक सम्रिद्धी चाइनीज भी लानेवाला माना गया है जैसे कि आप देख सकते हैं इनका चेहरा भहत प्यारा होता है हस्ता खिल-खिल आता होता है और पेट गोल्मतोल होता है जोकी सम्रिद्धी का प्रतीक माना गया है अब हम लाफिंग गुद्धा को और एनरजाइजड कैसे बनाए ताकि laughing buddha हमारे ले और ज़्यादा लग और ज़्यादा प्यार धन लेके आए देखिए हमने laughing buddha को यहां पे rose quartz पिनाया है citrine पिना रखा और aventurine पिना रखा है देखिए rose quartz is very good for attracting love आपकी life में love लेके आता है aventurine आपकी life में opportunities लेके आता है आपकी जीवन में कितना धन आएगा कैसे आप सुक्समृद्धी को प्राप्त करें citrine उसको समालता है और laughing buddha हमारे घर में positivity का संचार करते हैं और हमारे लिए positivity लेके आता है तो आज अगर आप भी इस चीज़ को ट्राइ कर सकते हैं अगर आप laughing buddha को crystals में आते हैं तो काफी काफी फायदा मिलता है जो laughing buddha crystals धारन करते हैं उस प्रकार की energies हमारे घर में आती है जैसे हम कहते हैं धन के उपर बैठे वे laughing buddha अच्छे होते हैं जो पोटली लेके आरे वो अच्छे होते हैं अपने साथ खूब सारा धन लेके आते हैं वो अच्छा होता है जो dragon की उपर बैठे हो अच्छे होता है तो वैसी ही जैसे laughing buddha को हम dress करते हैं वैसी चीजें वो हमारे लेके आते हैं और ornaments के रूप में अगर आप अपने laughing buddha को सिट्रीन रोस कोड या फिर पाई राइट या फिर एमेथिस्ट बिनाते हैं तो वह उसके आपको डिफरेंट डिफरेंट बेनेफिट्स मिलते हैं हमेशा laughing buddha को ऐसा place किया जाता है कि उनका चहरा हमेशा हमारी entrance में हो कि laughing buddha के लिए कहा जाता है वो जहां देखते हैं वहीं से वह happiness लेके आते हैं तो आप अगर इनको crystals पेना रखे हैं और वही crystals वाले laughing buddha आपकी entrance देख रहे हैं तो उन crystals के फायदे वह आपकी entrance से आपकी घर में enter करते हैं और वह आपको फायदा देते हैं आशा करता हूँ आज का आपको यह topic बहुत अच्छा लगा हो और आपको मेरे laughing buddha भी अच्छे लगे हो नमस्कार